हमने अपने नायक नहीं तलाशे। आइए मैं बताती हूं युवा पीढ़ी का नायक कौन है, रोल मॉडल कौन है। यदि लगे कि युवा पीढ़ी का वो एकमात्र रोल मॉडल हो सकता है तो मुझे सूचित कीजिएगा कि आज से आप उनके पथ पर चलने लगे। मैं पंक्तियां समर्पित करती हूं, सुने। कथानक व्याकरण समझे तो सुरभित छंद हो जाए, कथानक व्याकरण समझे तो सुरभित छंद हो जाए, हमारे देश में फिर से सुखद मकरंद हो जाए, हमारे देश में फिर से सुखद मकरंद हो जाए। मेरे ईश्वर मेरे दाता ये कविता मांगती तुझसे, युवा पीढ़ी संभल करके विवेकानंद हो जाए। चार पंक्तियां इशारे में कह रही हूं, यदि इशारा अब तक पहुंच जाएगा तो मेरी सार्थकता होगी। बिना मौसम हृदय कोकिल से भी कूजा नहीं जाता, बिना मौसम हृदय कोकिल से भी कूजा नहीं जाता, जहां अनुराग पलता हो वहां दूजा नहीं जाता, जहां अनुराग पलता हो वहां दूजा नहीं जाता। विभीषण राम जी के भक्त हैं ये जानते सब हैं, मगर जो देशद्रोही हो उसे पूजा नहीं जाता। कौन पूजा जाता है, पंक्तियां समर्पित करती हूं, सुना। जिसे सींचा लहू से है वो यूं ही खो नहीं सकती, जिसे सींचा लहू से है वो यूं ही खो नहीं सकती, सियासत चाह कर विष बीज हरगिज बो नहीं सकती। वतन के नाम पर जीना, वतन के नाम मर जाना, शहादत से बड़ी कोई इबादत हो नहीं। चार पंक्तियां पढ़कर अपना स्थान लूंगी। मुझे पता है कि समय की बहुत मर्यादाएं हैं और हम उन्हें सुनना चाहते हैं जिनको सुनने के लिए लाखों लोग उतावले होते हैं, उत्सुक होते हैं। मैं चार पंक्तियां रखती हूं। किसी भी नेता की प्रशस्ति में एक पंक्ति भी मैंने नहीं लिखी है आज तक, चार पंक्तियां सिर्फ आपके बीच में रख रही हूं। मैं भारत वर्ष की बेटी हूं, हरगिज डर नहीं सकती। मैं इस दिल्ली में खड़े होकर यह बात कह रही हूं। मैं भारत वर्ष की बेटी हूं, हरगिज डर नहीं सकती। मुझे मालूम है मरने से पहले मर नहीं सकती, मुझे मालूम है, मालूम है मरने से पहले मर नहीं सकती। जो कायर हो गया दुश्मन के आगे सिर झुकाता है, उसे मर जाऊंगी लेकिन नमन में कर नहीं। अंतिम चार पंक्तियां पढ़कर अपना स्थान ले रही हूं। इस पवित्र दिन पर मेरी इच्छा क्या है, मेरी अभिलाषा क्या है, आपके बीच में व्यक्त कर जाना चाहती हूं। मैं भारत वर्ष का हरदम अमिट सम्मान रखती हूं, मैं भारत वर्ष का हरदम अमिट सम्मान रखती हूं, यहां की चंदनी मिट्टी का ही गुणगान रखती हूं। मुझे चिंता नहीं है स्वर्ग जाकर मोक्ष पाने की, तिरंगा हो कफन मेरा यही अरमान रखती।